acting with me. It's just all real. It's your boy. Yeah. Pull up on you like agency. देता असरात मनफी, तुझ में डर है I can sense it. Left you bloody जैसे menses. Fuck around till you come to your senses. मैं future और तू past tenses. लाजवाब you do not have the answers. तुम जैसे अफगानिस्तान में Americans. एक कॉल पे डाकू मारेगा डाका. रब लैब क्या हुक्म है मेरे आका. गैंगलैंड छोटे मेरा शहर प्रॉपर. इधर दिन दिहाड़े हो जाता है चाका. वो हाथ काटे फिर भी हम खिला रहे. दूध आस्तीन के सांप को पिला रहे. Who the fuck told you I was offended? मैं तो चिल और ये बीट्स पे चिल्ला रहे. Fucking visionary बेटा मुझे visions आ रहे. मेरी कोशिश है कि कोई भी लड़का पीछे ना रहे. You a pussy तेरे ख्वाबों में चिचिड़े आ रहे. मैंने मिलियन मारे तो ये मुझे मुँह चढ़ा रहे. इनके मुंह में दे दोने वाला कोई भूखा ना रहे. गला किसी प्यासे पुसी इसका सूखा ना रहे. किसी ऐरे गैरे को कोई गलत फहमी ना रहे. ये वो कैरेक्टर हैं जो कहानी में ही ना रहे. ITUSS की टोपी उसके सर पे ना रहे. हम गहराई है और ये महज सिर्फ किनारे. हम गहराई है बेटा कोई 10 साल से. मैंने लिखे सिर्फ रियल लाइफ हाथ से. I'd say मेरे में गुरूर नहीं, लेकिन आजकल ऑफ रहता मूड भी. रैप गेम का आतिफ लेट पहुंचे शूट पे. लौंडे सुने मेरे गाने करें उसकी स्क्रूटनी. आई स्क्रू अकेले तेरे हुड में. हाई नाज हैं ये सारे आएंगे ना झुंड में. मैं लड़ूं अपने आप से. कॉल दैट अ विन विन. काउंट डाउन स्टार्ट तेरा करियर के दिन गिन. मेकेनिक के रेन ऑन यू लोखंड वाला रिम जिम. मैंने खोली इनकी आंखें जैसे खुल जा सिम सिम. दे डोंट फक विद यू जैसे तुझे STD. तेरी कोई वेव नहीं है बेटा यू आर एन MP3. Pull up on you like agency. Sit down cause the thing gets bumpy. देता असरात मनफी. If a motherfucker gets too comfy. Pull up on you like agency. जो बचा कोई शक छोटे कम सी. देता असरात मनफी. Pull up on you like a Shelby. ये मथा गरम जैसे ब्लाइंडर. वो साली मांगती है फेंडी, पर मैं डेविल तो है प्राडा मेरे माइंड पर. टाइम्स अप तेरा टाइम मेरा नाउ नाउ. कम वक्त लगा तेरा काउंट डाउन. कल तक बंजर पड़ा था ये साउंड क्लाउड. आजकल ग्रैम मॉडल्स मांगती हैं शाउट आउट. डाउट वाउट इनके दिए इन्हें मोड़ के. Bow down, I'm the king of the whole shit. आऊं जाऊं round town with the dope chick. करते थे याऊं अब नहीं वो बोलते. करता रहे ground pound बजते हैं चौक पे. दम लगा ounce तभी तो भी toxic. Baby तेरी toxic. Hick with a hickey. Give me a blast on that sticky icky. सा sticky situation तो ये घबरी है. बकचोद छाप real बात डबरी है. It's a joke to them hip hop बिकर आए. Fame हीरा पर वो cloud बड़ी लकड़ी है. निभाया जो फर्ज हमने वो तेरा हक नहीं है. फैंस को यकीन हमें भी कोई शक नहीं है. प्यार गैसोलीन आग तो फिर लगनी है. होंगे यार पार you know ये लौंडे खतरी है. मेरा काम मारने का तूने यानी ढकनी है.